चलिए आज इस वीडियो में देखने वाले भाई ये रेसिंग कार में भाई केक को बनाने की कोशिश कर रहे हैं भाई। और देखिए भाई ये कैसे बनाते हैं। देखिए पहले तो इन्होंने भाई बैरिना डाला वो भाई उड़ गया। देखिए क्योंकि भाई इतनी स्पीड से ही चल रही है रेसिंग कार तो भाई कहाँ से हो सकता है भाई। फिर भी भाई ने कोशिश की है देखिए एंटरटेनमेंट करने के लिए। और देखिए भाई क्या बात है भाई क्या क्या भाई ये देखिए शक्कर भी मिला दी इसमें। लेकिन भाई ने पूरी कोशिश की है इसमें वो बनाया नहीं केक बना के रेडी कर पाए। लेकिन भाई ऐसा हो नहीं पाया। देखिए बाद में ये कम भी फेंक गया भाई यार।